मुझे इतने अच्छे दोस्त भी नहीं है। वो ऐसा तो नहीं है ना, वो कुछ करता नहीं रहेगा ना। हमारे लिए वो पे वो अपनी जान क्यों लेगा? जान लेगा? What is wrong with you? सीधा सीधा के पास गया, और क्या मतलब सब कुछ करेगा भाई? तो तक से नहीं कैसे जो जब तक है तब तक है, ये फॉरएवर वाली बकवास है तुम।